अस्सलाम वालेकुम। होम्योपैथिक डॉक्टर हमाद शबीर। मौजूदा मौसम में अक्सर अफराद नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और बुखार का शिकार नज़र आ रहे हैं। ऐसे तमाम अफराद की सहूलत के लिए मैं सिर्फ 3 मेडिसिन का कम्बिनेशन बता रहा हूँ। अगर आपको इनमें से कोई भी तकलीफ़ हो तो आप ये मेडिसिन इस्तेमाल करें और पुरसकून होकर सर्दियों का मौसम गुजारें। मेडिसिन नोट कर लीजिए: एकोनाइट, आर्सेनिक एल्बम और बेलाडोना। ये तीनों मेडिसिन मिलाकर इस्तेमाल करनी है। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।